हमारा मिशन क्या है? हमारा मिशन बहुत सिंपल और एक लाइन में है, टू इंक्रीज द ट्री काउंट ऑफ द कंट्री। हम पेड़ों की संख्या को बढ़ाना चाहते हैं। बड़ा सिंपल सा मिशन है। अब पेड़ों को सपोर्ट करने के लिए आपको बहुत सारी और चीज़ें भी करनी पड़ती हैं, जैसे कि फेंसिंग हो गई, वहाँ पर तालाब बनाने, वहाँ पे बैम्बू का उपयोग, वहाँ पर रेजिडेंशियल क्वार्टर्स बनाने, क्योंकि आपको उस चीज़ का पूरा प्रोटेक्शन भी करना है। 5 से 7 साल आप उस जगह को अच्छी तरह प्रोटेक्ट करके रखते हैं ताकि आपके पेड़ बड़े हो जाएं, पौधे पेड़ बन जाएं, ठीक है। तो हमारा जो बेसिक मिशन है ना,